बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना मारी आसुची आउ एक बात्या बंगोपसागर में पुणी एक लघुचाप बंगोपसागर में पुणी एक लघुचाप नहीं स्पष्ट सूचना देला पानीपाग विभाग तेरे जानतु ओडिशा पर पड़ो कि नहीं प्रभाव। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं नरसिम्हा क्रिएशन्स बजाज तेरे यहाँ नहीं कौन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन आज वीडियो आपण मैंने जानीपर तेरे आपण मैंने जानापी वीडियो को गोटे लाइक करूँ जदि पार्टी आपणकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबी आमर चैनल को सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता। तेबे बंगोपसागर में लघुचाप दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर में सृष्टि होइछि लघुचाप श्रीलंकार ट्रनिक माले ठारू 180 किलोमीटर तमिलनाडु नागापाटनम ठारू 390 किलोमीटर दूर में केन्द्रीभूत होइछे। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर और संलग्न भारत महासागर मध्यभाग रही अवपात एवं श्रीलंका और तमिलनाडु उपर रही तेज आसंता 24 घंटा मध्य यह अधिक घनीभूत हो गभीर अवपात परिणत होवार संभावना रही यार प्रभाव विशेष भाव श्रीलंका और तमिलनाडु उपर ओडिशा पर यार कौन प्रभाव रहिबो कि नहीं तेज आगामी दिन में जना पड़ो पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। बर्तमान पानीपाग रिपोर्ट अनुसार यह ओडिशा पर प्रभाव पकई नपे बोली जनापड़ी तेज अन्यपटे 5 दिन पर राज्य में पारद बढ़ और गरम अनुभूत होली आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। तेज 7 ରୁ 12 तारिख भितर गरम द्रुत गति वृद्धि पाइब बोली पानीपाग विभाग विशेषज्ञ सुरेन्द्रनाथ पशुपालक पूर्वानुमान करिसेंति। आभ्यंतरीण दक्षिण ओडिशा राज्यर सबुठारु उत्तप्त अंचल पलटिଯିव तापमात्रा प्राय 3 डिग्री अधिक बढ़ी पारे। अनुगुल समेत केन्द्रीय ओडिशा और आभ्यंतरीण दक्षिण में तापमात्रा प्राय 4 डिग्री अधिक बढ़िबो। तेबे 11 बा 12 तारिख में भुवनेश्वर में सर्वाधिक तापमात्रा 38.5 डिग्री, अनुगुल तालचेर बलांगीर भवानीपाटना टिटलागढ़ और कालीमेला 49 डिग्री अधिक और झारसुगुड़ा 37.5 डिग्री और चांदबाली 37 डिग्री हो पारे बोली पानीपाग विभाग पक्षर कहुई। तेबे एथिला बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना आग को यह नहीं अधिक डिटेल्स इनफॉरमेशन पाई आम चैनल सहित जोड़ी रुहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आगामी एक नुआ वीडियो से पर्यंत थैंक यू टेक केयर जय जगन्नाथ जय भारत।